शौक कर रहा है मीट वगैरह खाने का, लेकिन आज बर्दाश्त नहीं हुआ, मछली जरूर खा लिया। ₹20 का पान था। पान के मामले में देखा जाए तो यूपी में ही सस्ता है, हमारे यहाँ ही पान सस्ता है। नमस्ते, प्रणाम दोस्तों, मैं दिनेश कुमार स्वागत करता हूं आप लोगों का अपने एक नए ब्लॉग में। दोस्तों, अभी हम लोग खड़े हैं डीजल लेने के लिए। गाड़ी बहुत डीजल खा रही है यार, समझ में नहीं आ रहा क्या किया जाए। और ब्रश मंजन हो गया। आप लोग कंटिन्यू बने रहिएगा। बर्दाश्त नहीं हुआ कहने का मतलब है आज तुम खा ही लिए। इतना दिन हमारे साथ था, नहीं खाया, बोलता था यार कई दिन हो गया, इच्छा कर रहा है मीट वगैरह खाने का, लेकिन आज बर्दाश्त नहीं हुआ, मछली जरूर खा लिया है? हम बोले ठीक है भाई खाओ, और ये मेरा है। दोस्तों, हमने अपने लिए राइस मंगवा रखा है। ये राइस है, कुछ और नाम बता रहे थे, सांभर है, देख सकते हो, सादा राइस, क्योंकि आप लोग जानते हो हम मांस नहीं खाते हैं। यही रुपेश भाई हैं जो कि देखो मछली और रोटी तोड़ रहे हैं। हमने रोका नहीं, एक दो बार बोला था पीछे, लेकिन ये कई दिन बोले इच्छा हो रही। हम बोले खा ले भाई, तेरी इच्छा हो रही है तो इच्छा को क्यों दबा रहा है, जैसा खाएगा वैसा पाएगा। तो ठीक है दोस्तों, खा लेते हैं खाना पीना। तो हमने खाना पीना खा लिया भैया, देख सकते हो। और ये हमने मंगवा रखा है छाछ, और ये भाई साहब लगे हैं चावल मछली अब खा रहे हैं। दबा के खा भाई। दोस्तों, खाना पीना हम लोग खा लिए, 1:55 का टाइम हो गया। हमारा 130 लगा, 130, इनका 265 लगा, 265, इनका 265 लगा। भैया देखो मछली खा के लाल पीले हो गए। ठीक है ना, हम तो खाते ही नहीं, आप लोगों को पता है भैया, संत आदमी है। हाँ, हम ना खाते हैं ना भाई, हम कहते भी हैं किसी को खाओ और रोकते भी नहीं, क्योंकि भैया रोकने से तो कोई मानेगा नहीं। अब इतना दिन से साथ है, कई बार हमसे बोले कितना दिन हो गया खाया नहीं, कितना दिन, आज खा लिए, हमने इनको रोका थोड़ी, पैसा ही है। और इधर पंप पे गाड़ी खड़ा हम लोगों का देखो, अभी OTP आएगा, उसके बाद लेके निकलेंगे। 6:15 बज गया, पेट्रोल पंप पे गाड़ी खड़ी है, OTP अभी तक आया नहीं। और समझ लो आधा किलोमीटर ज़्यादा चाय पीने आना पड़ा। इसके बाद में चाय पिए पान खाएंगे। पान इधर अपना बन रहा है, ठीक है ना। अब शाम हो ही गया, सुबह से खड़े हैं, रीजन उसका है, कभी कभी ऐसा होता है सर्वर की वजह से, ठीक है ना। तो इसलिए अभी देखो बोला 10 मिनट में आएगा, आता है तो करेंगे कुछ सफर, इसके बाद में चलेंगे आगे 100-200 किलोमीटर, सो जाएंगे, फिर कल चलेंगे। यही सब है, क्या किया जाए भैया, झेलना पड़ता है। आप में से बहुत से लोग बोलते हो ना भैया हम भी गाड़ी लाइन में आना चाहते हैं, आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं, क्षमता हो अगर झेलने की तो आ जाओ। और धर्मेंद्र भाई आप क्या बोल रहे थे कि मेरे पास आओ, टायर फ्री में बनाऊंगा। ऐसा बोलोगे ना तो आना होगा, फिर भी मैं नहीं आऊँगा, समझ लो, क्योंकि फ्री का काम देखो, दुनिया में हर काम पैसे के लिए हो रहा है। पैसे आए, पैसा फर्स्ट में, पैसा के आगे सब कुछ फेल है। तो फ्री वाली बात मत किया करो, आएंगे, सबसे मिलने आएंगे, बस टाइम आने दो। ये देखिए कर्नाटका का ये पान है, हमारे बनारस वाला तो अलग है, वो तो देखे ही हो आप लोग जब खाते हैं। ये कलकत्ता का पत्ता है, लेकिन बनाने वाला तो कर्नाटका के हैं। हाँ, ये बोल रहे कलकत्ता पत्ता है, ये मीठा पत्ता होता है ना, बांग्ला पत्ता। हाँ, लेकिन अभी हम इस टाइम कर्नाटका में हैं। और रही बात बनारस वाली पान, तो आप लोग देखे ही हो, पीला पत्ता होता है, पक्का पान, वो तो सबसे बेस्ट वही होता है, उसका टेस्ट बहुत अलग होता है।
20 रुपए का पान था। पान के मामले में देखा जाए तो यूपी में ही सस्ता है, हमारे यहाँ ही पान सस्ता है। 5 रुपए से शुरू हो जाता है, एकदम बहुत अच्छा पान, ठीक है ना। और समझ लो 500 रुपए तक मिलता है। जहाँ तक मैं जानता हूँ बहुत महंगे महंगे पान हैं। 9:30 बज गए दोस्तों। होसपेट से चित्रदुर्ग वाले रोड में मुड़ गया हूँ। टोल टैक्स पर चाय पी रहा था। रुपेश तो आगे निकल गया है क्योंकि मेरा साइड गिलास जो है ना राइट साइड का वो टूट गया था कल सोलापुर में। आप समझ लो सोलापुर से और होसपेट तक हम बगैर साइड गिलास के आए, तो उधर ही हम साइड गिलास लगाने लगे थे। वो आगे था तो हमने रोका नहीं, मैं बोला चलने दो क्या दिक्कत है। तो आगे है 15-20 किलोमीटर, तो हमने सोचा चाय पी लें क्योंकि यार मेरा आज बहुत सर दर्द हो रहा, जो मेरा माथा है सर वो दर्द हो रहा। हमने एक दवा खाया और चाय पिया, क्योंकि दवाई क्या है अगर गर्म पानी या चाय के साथ खाते हो ना तो आराम जल्दी हो जाता है। तो इसके लिए फिर कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। आप लोग बने रहिएगा। देखिए टोल टैक्स है यही। दोस्तों खाना खा लेते हैं, खाना पीना खा के इधर ही सो जाएंगे, सुबह चलेंगे। और मूंग चने की दाल है, रोटी है, प्याज है। भाई साहब ने यही ऑर्डर किया है तो यही आज खाया जाएगा। गुड मॉर्निंग फ्रेंड। देखिए दोस्तों गाड़ी पलटी है, इसलिए हम लोग सो जाते हैं अक्सर रात को, क्योंकि ये सब सारी घटना जो दुर्घटनाएं हैं नींद में होती हैं। देखिए ये भी नींद का ही कमाल है। रुके हैं नाश्ता पानी थोड़ा सा हो जाए। चित्रदुर्ग से पहले हैं, लमसम 65-70 किलोमीटर पहले है चित्रदुर्ग। और पीछे देखो उधर हमारी गाड़ी खड़ी है और इधर ये नाश्ते का होटल है और उधर देखो दूसरी वाली गाड़ी खड़ी है। तो बने रहिएगा दोस्तों आप लोग, और चलते हैं हम नाश्ता पानी कुछ कर लेते हैं, आपको दिखाते हैं वैसे हमने क्या खाया। दोस्तों नाश्ते में इडली है, सांभर है और चटनी है। ये चटनी मूंगफली की है दोस्तों, लोग नारियल का समझते हैं लेकिन ये मूंगफली की है। देखो दोस्तों नींद का नतीजा देख लो। धर्मेंद्र भाई जरा इनको बताओ यार चाय पीने से क्या होता है, इनको बताओ ना। मैं बोल रहा हूँ गर्मी शांत होता है शरीर का, ये बोल रहे हैं ब्लड पतला होता है। ब्लड पतला होता तो और फायदा है ना, हार्ट अटैक नहीं होगा। बोल रहा हूँ इनको, आजकल 80% लोग हार्ट अटैक से ही तो मर रहे हैं। वही मौत बेहतर। लो ये कह रहे हैं वही मौत बेहतर है। अरे भैया अब देख लो भैया, किसी को लेना देना नहीं, अचानक से ये हमको कहते हैं यार तू कितना चाय पीता है। यार ऐसा है ना, आदत लत लग जाए ना। अच्छा एक बात बताओ, ये शराबी लोग क्यों पीते हैं? जो पक्का शराबी है घर बेच देता है, कोई जमीन बेच देता है, यहाँ तक कि बर्तन भांडा बेच देता है ना। तो भैया मुझे भी लत लग गई है चाय पीने की, कोई दवाई है तो बताओ छूट जाए। मैं भी परेशान हूँ इससे, पीता हूँ थोड़ा थोड़ा, कई बार पीता हूँ दिन में। ये भी समझता हूँ नुकसान करता है। अभी बेंगलोर से लमसम 130 किलोमीटर पीछे है। यहाँ भी थोड़ा डीजल वगैरह का झोल था, लफड़ा था, सो पूरा हो गया। अब चलते हैं, ठीक है। बने रहिएगा आप लोग। ये दुकान है चाय की, देखो। दोस्तों ये जो पतला पतला सा दिख रहा है नारियल के बीच में, ये सुपारी का पेड़ है दोस्तों। सुपारी सेम नींबू की तरह फल लगता है सुपारी का। कच्चा रहेगा तो हरा हरा और पकने के बाद पीला हो जाएगा। साइज सेम नींबू का ही होता है। दोस्तों नीलमंगला से पहले हैं, और ये जो सर्विस रोड देख रहे हैं बाईं साइड में, ये टोल फ्री रोड है दोनों तरफ। इसमें टोल नहीं लगता, बाकी जिसमें हम चल रहे हैं इसमें टोल लगता है। ये टोल वाला रोड है और दोनों साइडों में टोल नहीं कटता है। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं नीलमंगला। दोस्तों नीलमंगला नाम है, लेकिन कुछ ड्राइवर भाई नरबंगला बोलते हैं, कोई नील बंगला बोलता है, जबकि इसका नाम है नीलमंगला। और 25 से 30 किलोमीटर बेंगलोर सिटी से पड़ जाता है। सारा ट्रांसपोर्ट एरिया यही है नीलमंगला में ही।
दोस्तों सीधा रोड बेंगलोर सिटी को जा रहा और हम इसमें चल रहे हैं जिसमें बोर्ड लगा है। ये नाइस रोड पे चढ़ा देगा, यानी कि बेंगलोर का बाईपास है, हुसूर मैसूर, ठीक है ना। तो हम इस पे चलते हैं। दोस्तों इसको नाइस रोड भी बोलते हैं। देखिए वो जो गाड़ी जा रही है ऐसे निकल जाएगा घूम के। बाकी ये रोड हो गया जो बेंगलोर को जा रहा है, और ये बाईपास हो गया अपना चेन्नई हुसूर मैसूर इधर के लिए। दोस्तों बाईपास खत्म हो रहा, अब ये रोड उतरेगा। इसमें बहुत ट्रैफिक होता है दोस्तों, इस रोड में जाम लगा हुआ है। दोस्तों उतर गया है और ये रोड सेलम तक दोस्तों बहुत ट्रैफिक रहेगा जम के। सेलम के बाद क्योंकि कोयम्बटूर और कोचीन के लिए ड्राइवर साइड रास्ता कट जाएगा, सीधा ये कन्याकुमारी मदुराई को जा ही रहा है। कहने का मतलब कई सारे रास्ते इसमें से अलग होंगे आगे चल के, इसलिए सेलम तक जम के ट्रैफिक रहती बहुत। ये तो अभी कम दिख रही थोड़ा ट्रैफिक, अभी बत्ती पीछे हो गया इसके लिए कम दिख रही ट्रैफिक, नहीं तो बहुत ट्रैफिक हो जाता है, दिमाग खराब हो जाता ट्रैफिक देख के। इधर तमिलनाडु आरटीओ चेक पोस्ट है, हम भी एंट्री दे के आए। 500 रुपया मांग रहा था 14 चक्का का, तो 400 हमने दिया और रख लिया। वो देखिए कितना ट्रैफिक है और जाम लग गया है पूरा। दोस्तों 9:30 बज गए और हम कृष्णागिरी है, तमिलनाडु में कृष्णागिरी। सेलम से पहले टोल टैक्स था और देखो वो टोल टैक्स है, और ये पीछे चाय की दुकान है, तो इधर चाय पी रहे थे। दरअसल आज दोपहर को हम लोग खाना नहीं खाए, कुछ रीजन था। कृष्णागिरी हमें पहुंचना था 9 बजे तक, हर हाल में कुछ काम था, इसके लिए हाल है इरोड का। अब चल रहे हैं, अभी जब सेलम से मुड़ेंगे तो उधर ही राजस्थानी ढाबा है, वहाँ खाना पीना खा के देखेंगे एड्रेस क्या है, क्योंकि हम भी बहुत दिन के बाद साउथ आ रहे हैं। स्टार्टिंग तो हमारी यहीं से थी, तब ये सारे रोड सिंगल थे, ठीक है ना। और नहीं तो देवेंद्र भाई बताएंगे, उनको मालूम है साउथ के बारे में। देवेंद्र भाई बताना कल, ठीक है ना। तो चलते हैं भैया, समय ज्यादा तोड़ने से कोई फायदा नहीं। दोस्तों हम आ चुके हैं धर्मापुरी घाट। दोस्तों घाट बहुत ज़बरदस्त है। घाट से पहले ट्रैफिक पुलिस रोकती है गाड़ी को, बोलती है भाई टायर का प्रेशर चेक करो, टायर चेक करो, एयर प्रेशर चेक करो, मतलब पूरी गाड़ी चेक करने के लिए बोलती है, ठीक है ना। उसके बाद बोलती है बताओ चेक करके, आप बताओगे सर ओके है, बोलेगा ठीक है जाओ, आराम आराम से जाना, धीरे धीरे गाड़ी चलाना। और जगह जगह माइक लगा है, अनाउंसमेंट करता है गो स्लो गो स्लो, क्योंकि दोस्तों बहुत ही ज़्यादा डाउनिंग है, इधर से डाउनिंग है उधर से चढ़ाई है, और कहीं न कहीं लोग लापरवाही और गलती करते हैं, जिससे कि इस तरह पुलिस वाले कर रहे हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सीडेंटल ये घाट है। और मैं तो यही कहूँगा भाई आराम से सावधानी से, जान है तो जहान है। और मैं खुद ही घाट वगैरह में बहुत ज़्यादा जल्दबाजी नहीं, जैसा कंडीशन देखो वैसा करो। आप देखो जगह जगह बोर्ड वगैरह, लाइट वगैरह, मतलब बहुत सारा फैसिलिटी लगा रखा है। तो यही सब बातें हैं दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, बाय बाय।